क्या हम अपने डॉग को जो खाना दे रहे हैं वो प्रॉपर बैलेंस्ड है। डॉग की रिक्वायरमेंट रहती है ओमेगाज की, ओमेगा 369 की, डॉग की रिक्वायरमेंट रहती है कैल्शियम की, मल्टीविटामिन की, स्पेशली जब वो ग्रोइंग एज में है। तो फीड सप्लीमेंट्स वगैरह देने बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, वो देने चाहिए ताकि हमारे बच्चे का जो स्ट्रक्चर है, जो उसका स्कल है, स्केल्टन है, वो अच्छा डेवलप हो, उसके जॉइंट्स अच्छे डेवलप हों, उसकी आई साइट, उसका नर्वाइन सिस्टम, उसका लिवर, ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। भगवान ना करे अगर वो कभी बीमार होता है तो उसका अगर लिवर स्ट्रांग होगा तो उसकी रिकवरी फास्टेस्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे।